ਉਹਦੀ ਬੱਚੀਆ ਤੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਸਕੂਲੋਂ ਦੇਰ ਹੋ ਰਹੀ। ਵੀਰਾ ਜਦ ਅਸੀਂ ਫੀਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਕੂਲ ਗਏ ਤੇ ਬੜੀ ਮਾਰ ਪਏਗੀ। ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਮਾਂ ਮਲਕਾ ਨੇ ਘਰੋਂ ਆਪਣੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਗਈ ਹੈ। ਵੀਰਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਵੱਡਾ ਆਦਮੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਭੁੱਲ ਜਾਏਗੀ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਦਿਨ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇਗਾ। ਪੈਸੇ ਲਿਆਈਏ ਮਾਂ? ਆਹੋ ਪੁੱਤਰ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮਲਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਪੀਸ ਕੇ 20 ਰੁਪਿਆਂ ਦੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਐਲੇ ਇਹ ਪੈਸੇ ਤੂੰ ਲੈ ਜਾ, ਸਕੂਲ ਦੀ ਫੀਸ ਵੀ ਦੇ ਦੇਵੀਂ ਤੇ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਾਪੀ ਪੈਨਸਿਲ ਵੀ ਲੈ ਦੇਵੀਂ। ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਥਾਲੇ ਛਾਲੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਜਿਉਂ ਜੋਗਿਆ, ਇਹ ਛਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਰਖਵਾਲੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ, ਦੇਵਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਤੇ ਪਰਮ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੁਰਮਤ। ਜਾ ਛੱਬੋ, ਤੂੰ ਛੇਤੀ ਨਾ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਲਿਆ। ਮਾਂ ਦਿਨ ਹੁਣ ਦੀ ਉਲਟੀ ਕਿਉਂ ਆਈ ਹੈ? ਵੇ ਚੱਲਿਆ ਪੁੱਤਰਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਲੈ ਮਾਂ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੈ। ਮਾਂ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆਉਣਾ। ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਸਕੂਲ ਸੀ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਫੀਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਵਾਂਗੀ? ਤੂੰ ਭੈਣ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਕੂਲ ਜਾ, ਮੈਂ ਆਪੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੀ। ਮਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਸਾਲ 'ਚ ਛੱਡ ਕੇ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਰੁਕ ਜਾ ਅੱਛੂ, ਰੁਕ ਜਾ ਛੱਬੋ। ਅੱਛੂ ਨਾ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਸੀ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਰੱਜ ਕੇ ਵੇਖ ਤੇ ਲੈਂਦੀ। ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਨਹੀਂ। ਨਹੀਂ ਧੀਏ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਮੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਪਲ ਤੋਂ ਪਲ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਦੀਵਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਬੁਝ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਮਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੌਤ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਊਂਗੀ। ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਖਾਂਸੀ ਦੀ ਦਵਾਈ ਦੇ ਦਿਓ। ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮਾਂ ਦੀ ਦਵਾਈ ਤੇ ਬਚ ਗਈ ਹੈ। ਦੇਖ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਦਵਾਈ ਲਿਆਇਆ ਵਾਂ। ਵੀਰਾ ਤੂੰ ਬੜੀ ਦੇਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਮਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਮਰ ਗਈ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ। ਛੱਬੋ ਤੂੰ ਤੇ ਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀ, ਤੂੰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਰਨ ਦਿੱਤਾ? ਮੈਂ ਤੇ ਖਿੜਕੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੌਤ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿੱਥੋਂ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ। ਜੋ ਮੌਤ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਵੀ ਮਾਂ ਦੀ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸੋ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾ ਮਰਦੀ, ਨਾ ਮਰਦੀ। ਵੀਰਾ ਮਾਂ ਤੇ ਸਾਡੀ ਮਰ ਗਈ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਰੋਟੀ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਫੀਸ ਦੇ ਪੈਸੇ ਕੌਣ ਦੇਗਾ? ਅੱਲਾ ਦੇਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਮਿਲਣ ਦੀ ਦੁਆ ਤੂੰ ਕਰੇਂਗੀ, ਮਿਹਨਤ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਰੱਬ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇਗਾ। ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ? ਵੀਰਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੂੰ ਕਰੇਂਗੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਖੂਨ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ 14 ਜਮਾਤਾਂ ਪੜਾਵਾਂਗਾ। ਤੇ ਆਪ ਅਨਪੜ੍ਹ ਰਹੇਗਾ ਵੀਰਾ। ਜੇ ਮੇਰੇ ਨਸੀਬਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮਾਂ ਕਦੀ ਨਾ ਮਰਦੀ। ਇਹ ਤੇ ਤੂੰ ਸੱਚ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਅੱਛੂ,
मामा ठंडिया छावा होंदिया ने पर रब दे कम्मा कोई बंदा वैसे दखल नहीं दे सकदा। पर बंदा बंदे दा दारू तो होंदा ना बाबा जी। हां पुत्तर बंदा बंदे दा दारू होंदा है। ते फिर जिस सेठ दी कोठी तुसी माली दा कम करदे हो ओ सेठ को मैनू भी नौकर करवा दियो। ओ नहीं पुत्रा नहीं, तेरी उम्र लिखण पढ़न दी है, नौकरी करन दी नहीं बच्चा। तुसी दोवें भैन भरा मेरे नाल मेरे घर चलो, जो दाल रोटी मैं खाना वा तुहानू ही मिलदी रहेगी पुत्रा। ताड़ी हमदर्दी का शुक्रिया बाबा जी, मैं अपनी मजदूर मां दे हथां उत्ते छाले देख के कसम खादी सी कि किसी अगे हथ नहीं फैलावांगा, अपनी मेहनत की कमाई ना अपनी भैन नू तलीम दवावांगा। डैडी जी। बेटा जी। जदों मैं वड्डा हो जाऊंगा ना हाँ ते फिर तुसी मैनू एडा वड्डा जाद लेके देना। क्यों नहीं बेटा जी, तू मेरा कला कला इकलौता ते प्यारा जिहा बेटा है, मैं तेरे लिए दुनिया जहां दी सारियां खुशियां खरीद सकना। ओ थैंक यू डैडी। स्वीट बॉय। सलाम सेठ साहब। वालेकुम सलाम माली बाबा। ए बच्चे कौन ने? ए अच्छू है ते एदी भैन छब्बू है, ए दोवें बच्चे यतीम हो गए ने सेठ साहब, तुसी इन्हां नूं अपने कोल नौकर रख लो, मैं इन्हां दी शराफत ते ईमानदारी दी जमानत देना वा। ठीक है माली बाबा, तू इस घर का पुराना मुलाजिम है, मैं तेरे कहते इन्हें नौकरी दे देना, पर एक काम की करेगा? तुसी जरा काम कहोगे मैं करांगा। ठीक है माली बाबा, तू इन्हें काम समझा दे ते जो तनख्वाह तू कहेगा मैं दे देंगा। रब तुहाडा भला करे। आछू मैं तेन बुरची खाने बुरची दे वाले करा। चल छब्बो खड़ौणिया हथ ना लाई छब्बो, अमीर लोगों के खड़ौने ने, जे कोई टूट गया तो मैं कितों भरांगा। कोई गल नहीं, इन्हें कोई खिडौना टूट भी गया तो ये कोई फर्क नहीं पैंदा, मेरे को एहोजे बहुत खिडौने पए ने, तू खेड। शाबाश। माली बाबा ने मार्केट गया, तू इधर आ, मैं तेरे लिए चीज लेके आया। हूं तू अपनी अखा बंद कर, मैं तेनू वो चीज विखावांगा जेड़ी मैं तेरे लिए लेके आया। केड़ी चीज? ओ तू अखा ते बंद कर, हले अखा ने बंद, ओ खोली ना खोली ना, अखा ना खोली, चलू ना अखा खोल। केड़ी सोनी गुड्डी है, मेरे लिए लेके आया। हाँ शब्बो ए गुड्डी गाना भी गांदी है। फिर एनू को गाना गा के सुनाए। ए ते जादू वाली गुड्डी है, एनू मैं अपने घर ले आया वा। बेशक ले जा, ए मैं तेरे लिए खरीदी है। कामरान क्यों खरीदी है तू एदे लई गुड्डी? डैडी ए कुड़िए ते तानू पता है के कुड़ियां नू गुड़ियां नाल खेडण दा बड़ा शौक हुंदा है। शट अप, तू उची शान वाले बाप दा बेटा है ते नीच साथ है, एदा साडा की मुकाबला? ई शब्बो बड़ी चंगी कुड़ी है, ए मेरे नाल खेडदी है। पैर दी जुत्ती सिर ते रख लिए ते टोपी नहीं बन जांदी। एदे पानी? नहीं नहीं, ए ते कामरान ने मैनू पक्की गुड्डी दे दित्ती है। जी डैडी। बकवास नहीं करनी, जे आज तो बात मैं तेन इस कार देख लिया तो मैं तेन जन्म मार देगा। चले थो, चले थो, आज तो बाद नजर ना आई, चले थो। छब्बो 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 मेरी बच्ची, एक यतीम बच्ची के नाल एडा जुल्म किने कीता है? मौली बाबा इन्हें छेती नाल हस्पताल ले जा। ऐसी मरम पट्टी से जिन्ने पैसे खर्च होंगे मैं देंगा।
अखा नु की हो गया, मेनू कुछ नजर नहीं आंदा। घबरा ना बेटी, सब ठीक हो जाएगा। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मेरी भैन दी अखा ठीक हो जानी है ना? एदी बिनाई खत्म हो गई है, इलाज तो हो सकता है लेकिन रकम काफी खर्च होएगी। वीरा, मेरी अखां दे इलाज लई इतनी वड्डी रकम कित्थों ले आएगा? अच्छू, की होया शबू दी अखां? मैं नहीं हो गया कामरान, मेरे वीर को मेरे इलाज लई पैसे नहीं। कोई गल नहीं शबू, मैं वड्डा होकर डॉक्टर बन के ना तेरा इलाज मुफ्त करांगा। एल अपनी गुड़ी। कामरान, इत की करना है? डैडी, मैं तो शबू की खबर लाना है। शराब शबू एक दो टके दे मुलाजिम दी पहने ते एना कीड़े मकड़े लिए परेशान होना साड़ी शान के खिलाफ है। चल मेरे नाल। वीरा, हुण मैं स्कूल किस तरह जावांगी ते मेरे स्कूल की पढ़ाई कौन करेगा? वीरा, तू रो ना शबो, रब ने मेनू पैन एक ते हथ दो दिते ने, मैं ना हथां दी मेहनत ना तेरी अखां ठीक करवावांगा। मेरा वीर आ गया। अस्सलाम वालेकुम लाला। वालेकुम अस्सलाम। मैंने गल तो दस शम्मू, देख तू नहीं सकती तो तेन कि पता लग जाता कि मैं आ गया। मैं तेरी भैन आ ना, तू जिस वेले भी मेरे कदम रखना है ना मेरे दिल की धड़कन कहती है मेरा वीर आ गया है। ये भी ठीक है। अच्छा भला कुछ खा, मैं तेरी की लैके आया? तू मेरे लिए चूड़िया लैके आया। ठीक बुझिए, पर ये तो दस तेन किस तरह पता लगा कि मैं तेरे लिए चूड़ियां लेके आया? पता इस तरह चलिया वीरा कि अज सुबह मैं तेरे सामने ठेडा खा के डिगी साना। आहो, ते मेरिया सारिया चूड़ियां टूट गई। ओहो, ते मैं यकीन थी तू मेरे वास्ते चूड़ियां लेके जरूर आवेगा। तेरिया खुशियां खरीद ले, तेरा वीरा अपनी जान भी बेच सकता। छपो छ गलन अलफा, तू मैं चूड़िया पा के बहा देना है। चपो रद्दी का भी अच फड़ लिया तो पता सुट नहीं। वीरा, मैं रद्दी का अगर जाया नहीं करती कदे भी अग बालन के काम आ जाता। गल जारी ठीक है। हूं तू अंदर जाके बैठ। अच्छा, मैं तेरे लिए रोटी लेके आ। अच्छा ए, ए अंदर रख दे ना, तू भी संभाल के दस ते पांच पंद्रह, पंद्रह ते पांच वी, मेरा चार हजार चौबी खीसे च किन्ने ने? 200, 100 इधर रख दे, 50 घर के खर्चे नहीं बड़े। चौबी हजार 100, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। हाँ, छप्पू के ऑपरेशन लिए 30,000 रुपए की जरूरत है। चल हिम्मत ले, 6-7,000 रुपया और कमा लो
तो मेरी बहन चुप्पू नूं भी अखां दा नूर मिल जाए तो भी अपने सोने बनाए रखियां चीजा अपनी अखी देख सके। हाँ चल कोई पागल अच्छू इन्ने बड़े नोट जे किसी देख लिया तो बेड़ा ही गर्क हो जाएगा। और इन्ने बड़े नोट कितों ले आएगा पागल दिया पुत्रा उन्होंने कितने संभाल के रखना चाहिए था। अच्छा बिल्कुल ठीक सोची आई शुक्र लो। हाँ भाई जमा लिया सारे फादर साहब गोदाम ही बता दता माल तेरे गोदाम नहीं अपने डेरे से पहुंचाता है सेठ। पुलसां दे पैरे तोड़िए ते असी मौत नाल मत्था ला के बॉर्डर तू पार माल कराइए ते असी सानू सिर्फ कमीशन मिले नहीं सेठ नहीं सानू बराबर का हिस्सा चाहिए इसलिए तेरा माल साढ़े डेरे पे बंद माल दी वापसी दी शर्त उस माल दी कीमत लगेगी सेठ सदी रकम साढ़े डेरे ते पहुंचा दें ते माल तेरे गोदाम आप पहुंच जाएगा आप के मालिया सेठ साहब ये जाला ते कमाला तो ही पत्ते पत्तर तानू दड़ी ला के टूर गए ने ते तुसी एकदम अदा माल भेज दोगे नहीं कह दो नहीं मैं ना दो नमक हरामा ने होते ही निकल पावगा इन्हों कबर के हनेरे के सवा कि प्राणी मिले फरियादी तू तल खड़का के मेरे सुते जखमा जगा दिता है अर्ज कर फरियादी मेरा नाम सेठ आशू है मैं अपने दो कारोबारी दुश्मनों नु ठिकाने लवाना चाहता ठीक ठिकाने ते आ गए सेठ माल तेरे दुश्मन कौन ने चाला दे कमाला मेरे दुश्मन ने दोवे बड़े वे बदमाश मेरे वाकफ नहीं की गल बलवान जी तुम जाले से कमाले का नाम सुन के बड़े परेशान हो गए हो नहीं शेर साहब घबराने की कोई गल नहीं जी मैं तो सिर्फ ये कह रहा कि मैं आगा शेरों का शिकारी तो तुम गिदड़ों की शिकायत ला के आ गए हो मैं जी गल कहती नहीं की थी ये जरा गिदड़ा ना छोटा छोटा काम होता ना ये तो मेरा शिकर नहीं बादशाह ये तो वो काम कर रहा है वो आ गया बादशाह दे दर तो कोई खाली नहीं जाता सेठ दुश्मन दे तेरे तू बखा दे मैं बगाड देंगा समझ गया असल बंदा है तू सिर्फ दर्शनी पहलवान मैं दर्शनी पहलवान नहीं बदश पहलवान सुनया नहीं
हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, समझ गए ना? समझ गया। असल बंदा हो बोल बादशाह, जाले से कमाले ने ठिकाने लान का की लाएगा? उन्हें दोवों ने मेरा नाती दम किया है। उन्हें दोवों जानो मरवाने ही या अपनी जान छुड़ान का सौदा करने? कान टूट आ जाए बलबा, मैं आपे साफ कर दिया। 1,00,000 रुपया लवांगा। ठीक है, मैं मंजूर है। 25,000 रुपया एडवांस है, इसलिए मेरा काम हो जाएगा, बाकी की रकम भी दे देंगे। मेरा काम हो जाएगा ना? ओए काम तो मैं तो कोलो करवाना है, मैंने की कमीशन मिलेगी? चल मैं आपे तुम तो पट लाऊंगा। जरा काम करने का बयाना मैं एक बार फड़ ला, उस काम को करन तो मैनू कोई नहीं रोक सकता। क्यों भाई कमालिया, तेरा की ख्याल है सेठ आशू रकम लाके आएगा के नहीं? ओए आधा तो प्योर ही आएगा जालिया। सेठ आशू बड़ा चलाक लोमड़े, सारा माल जांदा वेख के अत्ते माल दी चोट जरूर खाएगा। आशु साडा हिस्सा लिया है, साडे हिस्से दे नोट गिनने भी बंदा नाल लेके आया। गल सुना है आशु, यहो जे किराए दे बदमाशा कोलो असी नहीं उडरते। भलवान जी मैं तुहाडे नाल लड़न नहीं, सिर्फ तुहानू लम्मिया पाण आया वा। सेठ साहब मेरा काम तो मुक गया जे, मैं मजदूरी दो ते अपना माल सामभ लो। नहीं बादशाह, मैं ना नमक रामा दरिया बुर कर दियांगा। मैं ला फड़ अपनी बकाया रकम, मेरे बंदे इन्हां दी लाशां गायब कर देंगे ते माल भी मेरे गोदाम ही पहुंचा देंगे। लगता है या कुड़ी कन्ना तो बोली है ते या जवानी दे नशे ए समझ रही है के सड़क दे पीऊ दी है। खैर कोई गल नहीं, हुणे सिद्धी हो जांदी है। दारिये तू आए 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 दारी करमा माई दे अंजर पंजर फन सटे साल मां। हाय मेरी मां, हाय हाय मेरी मां। ओ शुक्र कर तेरी जान बच गई है, जे ब्रेकअप फेल हो जाए तो फिर की कर दी तू? मेरे को लगता है मेरी जरूर काई पसली आए टूट गई है, मैं कुछ आते अस्पताल पहुंचा दे नहीं तो मैं मर जावांगी। आए आए तारी जी बच्ची लगता के तेनू सड़ सुट को जी लगी टाम ला रही है।
सारी गल मुक जावे, मेरे सारी गल मुक जावे। तेरी नजर कमजोर है? नहीं पहलवान जी। तो फिर तेन डब्बा नजर क्यों नहीं आया? तुसी तो एवं ही औखे पे बोल रहे हो, कोई गल तो ना हुई। पाओ जी ए लोड़ ने बनस्पति घ्यो का डब्बा है, इना फर्क है। गुंडा टैक्स का डब्बा है। वो खुदा रसूल नू मनो तो मैं माफ करो, मैं ते मजदूर तो शरीफ आदमी हाँ, मेरा किसी ना की तलक वास्ता। जे जान की लोड़ चाहना है तो शराफत वाले च टैक्स पा दे, नहीं तो तेन जानू मार देंगे। यह डब्बा किसी फकीर का होंगे तो मैं इन खैरात जरूर पाँगा। गुंडा टैक्स देना मैं गुना समझना हो। Thank you.
भलवान जी मैंने माफ कर दियो, मैं बादशाह बदमाश का बंदा वहां। अल्लाह बादशाह कौए कुत्ते। अल्लाह बादशाह जी, अल्लाह बादशाह। मेरा दसा रुपया वाला बाउंड नहीं निकलिया। चाचा मुंशी, चाचा मुंशी तू रईस होवे ते पावे ना होवे, पर मैं इस भैन बदमाश नु फकीर जरूर करांगा। बकवास बंद करो, ਜਿਹੜੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰ ਖਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਜ ਲਾਈ ਜੇ, ਦਿਲ ਤੇ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਟੋਟੇ ਕਰ ਦਿਆ। ਸੱਚ ਕਹੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੇਕਾਰ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾਬੂਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜੋ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟੱਲ ਅੱਜ ਮੈਂ ਖੜਕਾ ਦਿਆ, ਉਹ ਹੀ ਕੱਚਾ ਕੱਟ ਡਜ਼ਾ ਡਜ਼ ਕਰ ਦਿਆ। ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ, ਚੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ। ਓਏ ਕਿਹੜੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰ ਖਾ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼, ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼, पहली बार ये ना सुने। असि भी अज पहली बार नेकी करके मार खा दी है बादशाह। ये मतलब? मतलब है वे बादशाह कि अच्छू बदमाश मुंशिया ते मजदूरा को डंडे दे जोर ते गुंडा टैक्स वसूल कर रहा थी। असि उन्हें जुलम कर तो मना किया। कहन लगा और मैं तुहाडे बादशाह दा भी बुर्ज हटा देंगा। ओ अच्छू बदमाश जी, ऐसी दी तसी तन किने खड़काया, साडे वेड़े कौन आया? अच्छू बदमाश है जेड़ा कहंदा सी मैं तुहाडे बादशाह दा बुर्ज हटा देंगा। ओए तैनू मेरे बंदियां ते हाथ चुकन दी जुरत किवें होई है? हाथ चुकन वालिया ते हाथ चुकना सवाब दा कम फटिया बदमाशा। ओए ते फिर तू टल नहीं, अपनी मौत दा बुआ खड़काया। फिर हराम खान वाले नू अज मैं हलाल खान की जांच जरूर सिखावांगा। अखने पड़वा के आयो जरा शरीर मैं करांगा, वह अपनी अखा नाल वेखना। खून थोड़ी कई भी शराफत हुई ना तो फिर आज तो बाद मजदूर के खून पसीने की कमाई खोल ली अपने ना चमचा कद नहीं करेगा। दस फिटा मूह तेरी बड़ी बदमाशी के। गरीबों ने पैसे लुटे दीरा।
बिल्कुल लगा कदम में ठीक ठाक हाँ तेरे मथे जो ते खून वग रहा है ये खून नहीं पुत्री मजदूर की मजदूरी का पसीना है झूठ ना बोल वीरा झूठ ना बोल खुद चलिए मैं सारी जिंदगी कभी तेरे ना झूठ बोले भैन अन्नी भी होवे ना तेन भरा दे खून चो मां दे दुध की खुशबू आ जाती है सच सच दस कि लड़के आया ज्यों जोगी है मजदूर की जंग पे उसकी बदनसीबी से खरीदी ना होती है वो होर किसी ना नहीं लड़ता नाले मच्छरी सट मैं पा चुकदिया लगी है तो फिर मैं खाला को टेंशन मैं सामने के लिया है? है? एक मिनट इस खून बंद हो जाएगा और चलिए बह जा टेंशन की कोई लोड़ नहीं मामूली जी सट आपे ठीक हो जाएगी नहीं वीरा हा? किसी भी सट नु मामूली नहीं समझीदा तकलीफ बढ़ जाती है तू बैठ मैं हुई आनी जिवे तेरी मर्जी बाबा हाँ जीवन जोगी मेरे साल आ साल लैके जीवती है सट मैनू लगी है ते फाटें दे दिल ते लग गया हाँ अगे सी 24,000 ते 100 ते ए हो गया हुण 200 ते हाँ 300 24,300 तेरा कोई ले किसे दा इतबार ना करे भूल जानिए निमासी खानिए चूड़ा पीच पांच पीच को फिर आशीदे तेरे वाल मेरी कितनी रकम निकलती है क्योंकि मैं तो चिट्ठी अनपढ़ा मेरे को नहीं पता 100 सजा के दारी 150 रुपया रकम निकलती है मेरी जान असि बरतानिया के टाइम के आशक हाँ वाटर प्रूफ हाँ अल्लाह जन्म नसीब करे साडे नाना जी के वक्त ऐडे ऐडे इश्क सन ऊ तो इश्क दानिया रह गई नाले पानिया रह गई नहीं भैया कोई गल नहीं की मेरे को तेरे एतबार है महीना बाद कट्ठी रकम लै लसा जापरे हसरतों पे अरे आंसू बहा के जा सीन सोनिया सोने वाल तेरे पारी बिच खलो चुकानी है दो नैन बंदूक दिया गोलियां ने एक मारनी है दूजा कसनी है मैं क्या चल लारी ते बैठ के चंग चलिए ਤੇ ਉਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੱਲੇ ਬੈਠੀਏ ਆਪ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਰਾਂਝੇ ਨੂੰ ਚੂੜੀਆਂ ਖਵਾਉਂਦੀ ਸੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹ ਤੇ ਸਿਆਲਕੋਟ ਗਏ ਹੋਏ ਨੇ ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ ਆ ਤਦਕੇ ਜਾਵਾ ਕਿਆ ਟੈਟਰੋਨ ਵਰਗਾ ਹੱਥ ਹੈ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੱਬੋ ਸ਼ੱਬੋ ਤੂੰ ਬੜੀ ਹਿੰਮਤ ਵਾਲੀ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਆ ਤੇ ਕਾਇ ਨਾ ਕਾਇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਦੀ ਰਾਂਝੇ ਕਦੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ फिर और कौन करेगा दारिये पर आई छाड़ शाबो आप भरानू को ते को एक सोने जी भर जाई ले आदवे तेरे घर का सारा काम संभाले थी आज ते मेरी भी हुई है दारिये पर एक मजबूरी है मेरे वीर अच्छू ने कसम खा दी हुई है कि जब तक मेरिया अखियां ठीक नहीं हो जांदियां वो अपने सिर पे सेरा कभी नहीं बनेगा शब्बो मुर्दे का भरा किसे सारे डॉक्टर को तेरी आंखों का इलाज क्यों नहीं करेगा मेरी आंखों के इलाज में घटो घट 30,000 रुपए चाहिए ते जिस दिन वो पूरे हो जाएंगे मेरा इलाज शुरू हो जाएगा 7,000 का मैं भी जोड़ रखूंगी मोर रकम तेरे भरा को मैं चले था तू मेरी सहेली है ना तू तेरी आंखों का सामने सही हो जाती मोर मैं समझता मैं बड़ा डर फोन खट ले दारिये तेरा तेरा बहुत बहुत शुक्रिया पर मेरा वीर बड़े खुददार है वो मेरी अखियां का चरण खरीदने नहीं तेरा एहसास कभी भी कबूल नहीं करेगा अच्छा खे शब्बो अल्लाह तेरे भरा को अर्शा दे भाग ले अच्छू वर्गे पुत मां कभी कभी जमदिया फिर आसमान आ गए
नहीं बादशाह, मैं तेरी जरूरत नहीं, अपनी जरूरत पूरी कर लिया। नोट ते वाकई असली ने, पर किसे पुलिस मुकाबले नाल साडा फासला ना करा दे। नहीं पहलवान, ऐसी कोई गल नहीं, पुलिस दा मैं आप ताबेदार हाँ। बादशाह दरअसल गल ये वी, एक उन्नू नामी बदमाश ने मेरे प्लाट से कब्जा किया है। वो ना उहदा किराया दिंदा है ते ना खाली कर दे। तू चाहना की मैं खाली हो जाएगा, उधर च मेरा की हिस्सा होएगा। 50,000 रुपया है वे, ते जिसने प्लाट खाली होगा 1.5 लाख रुपया और दे देंगे। प्लाट तू बखा दे, ते खाली मैं करा देंगा। बादशाहों के बादशाह बेन हुर, द फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर, द गन्स ऑफ द नेवराउन, टॉरस बल्बा, द ब्रिज ऑन द रिवर क्वायर, खबरदार किसी ने हुलजुल की थी तो मैं पुड़पुड़ी पार के रख देंगा। अजकल के बादशाह सिर्फ ताश दिया पत्तियां ते रह गए ने। ओए तू कड़े बादशाह की गल कर रहे हैं? वो बादशाह जरा ताश दे पत्तियां चो बाहर रहंदा। एक नवी स्कीम है, दरअसल अजकल बरसात के मौसम में जड़े कीड़े मकौड़े निकलते ना चिट्टे जे रंग दे, उन्होंने खात्मे वास्ते। ओए बादशाह हुण आ जा, बेइज्जत करवाई। अच्छा ए ओ बादशाह, सदा बादशाही तो सोने रब दी है, मैं ते सिर्फ ना दा बादशाह वा, ते पुछन सिर्फ ये आया वा कि प्लाट दा मालक सेठ आशू है। जमीन दा असल मालक कौन दे जिदे कब्जे चो, ते कब्जा ओदा पक्का होंदी जिदे डंडा पट्टा च जोर होवे। सच आखे बुन्नू पहलवान। बुन्नू पहलवान, तुहाडे इस डेरे चो कोई टुटी भजी सस्सी मिल सकदी है? उठा चटुआ, ए बुन्नू खान दा डेरा ही, कोई चीमा बाज दा कोठा नहीं। मेरी गल दा चंगा जवाब दिते यार, मैं सिर्फ तेनू 7 दिन की मोहलत देने ले आया वा, 8वें दिन प्लाट खाली होना चाहिए वरना। पापो बुन्नू, बच्चे मार ले, मैनू मार के देख। 8 तारीख याद रखी ओए। अठ तारीख
जे पंजवा वार किया किसी ने मेरे यार से तो मैं तारीख कटा देंगा जे अठ तारीख अठ तारीख याद रखी है मैनू अठ तारीख पावे भुल जाए तेनू ए मार सारी जिंदगी नहीं भुलेगी तेनू ले जाओ अपने मत अपने को बयाना पढ़ना मेरी जरूरत है कम तोड़ चाड़ना मेरी आदत है अपना नहीं तो मम्मी का कुछ ख्याल तेरे गम ना तेल साफ ही रब क्यों करे जितने को कुछ थी गया मुड़ पहले तो फुटे तू मेरी हयाती तो पता छाड़ गई थी ओ फजूल गल्ला ना करे कर चल फुटा खाए तो तू फुटा खा तो असि करेले गोश्त खाइए कमाल दोनों च दो दारियां पैदा हुई एक भैन दारी तो दूजी थानेदारी मेरे हिसाब से सारे फसाद की जारी सुनो ये जो बादशाह पुठे से सारे सबक तू पढ़े ना नाम मुरादा लो जी लेकी का जमाना नहीं लेकी का दरिया में डाल बकवास ना करा कर रहा है ए दस गए तारीख की है गौर नाल देख आज दो तारीख है संभल जरा वाला सोच इन रियलाइज कर आज दो तारीख है ए दा मतलब है कि छह दिन और इंतजार करना पड़ेगा करम करी मेरे मौला अज सात तारीख है ते कल अठ होनी है अठ नू बादशाह ने जाने फूल दे डेरे ते उठे होने खून खराबा अरे खून खराबा बिल्कुल गलत गल है मैं चाहना तो खून खराबा भी ना हो ते कल भी मुक जाए ना हिंग लगे ना फटकड़ी ते रंग भी चौखा आवे ओए अठ तारीख मनु सूट नहीं हो कर दी ओए तारीख मनु नहीं सूट कर दी लो जी झगड़ा ही मुकिया तो नौ तारीख हो गई है आठ तारीख होती तो जंग होती ना और मेरी अपनी लाइफ सेफ हो गई है हरकत तो बाहर नहीं आना मैं चाहना कि अमन अमान का वक्त गुजरे कोई खून खराबा ना हो मेरा मतलब है और
चाचा आज मैं तेरे नाम दे टंके पूरे महल्ले च बजाते ने। मसलन किस तरह? मतलब कि तेरे हुक्म दे मुताबिक ना कोई बेवा छड़ी है, ना कोई यतीम छड़िया है, ना कोई मस्कीन छड़िया है, ता ना कोई गरीब छड़िया है। ओए की बकवास कर रहे हैं? मैं सही कर ना मैं सब नु इसे देते ने मैं। शाबाश, इसलिए तो मैं नेक काम से तेरे जा बंदा रखे है। और ये नेकी तो मेरे बचपन च मेरे हिस्से च मिली, क्योंकि मेरे वाले साहब मोहतरमा मरहूम कहंदे सन कि बेटा जी कर पले सो पला, अंत पले दा पला बग। लो जी टल बज गया। ये कहन लई कि टल बादशाह पक्की पकाई कल बादशाह, कल नहीं है कुछ। कौन है तू मुटियारे? बदमाश ने मेरे को दाची भी खोली है, तो मैं बड़ी मुश्किल नाल अपनी इज्जत पत बचा के तेरे बुए तक आई हूं। मैं निमाने की मदद क्या कर? उस बदमाश का तेन थान ठिकाना पता है? मैं डैडी चंगी तरह जान लिया। तू मेरे नाल चल, मैं तेको उस बदमाश ने फिर जवान खिलासा। तो फिर मेरी जीप च बह जा, जे उन्हें मैं लिया के तेरे पैर च ना सुटा ते मैनु बादशाह ना। बस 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 गड्डी इत्थे रोक दे। बस बस दारिये कितनी हो बदमाश, मैंने तो इतने कोई बंदा बशेरे नजर नहीं आ रहा। बदमाश भी नजर आवे सन, तू चुप करके मेरे पीछे पीछे आ। दारिये मैंने तो ये लगता जिवें तू मेरे नाल झूठ बोल के बदमाशों का चक्कर चला के मैंने इतने लिया। नहीं सुने नहीं, मैं तो बल्कि शुक्र करनी उस रब का जिन्हें मैं निमाने लिए तेरे दिल च हमदर्दी जा पाई है, ते तू उन्हें बदमाशा दी लत्ता बावा तोड़ ले मेरे नाल आ गए। अरे तो किथे नहीं बदमाश? ओ कमीने थे किथे उसे, तू बैठ मैं उन्हें लप के हुने आई। Thank you.
करके क्यों अचानक जैसे क्यों दिल सीने क्यों धड़के कुछ मैं था कानू कमियां ने ऐ बुलिया लाल सदूरी चूड़ी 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 गोरे ताले बात यार अच्छू आज तो बड़ी तूफानी रात है मेरा ख्याल है के काम कार नु बंद करिए ते घरां नु चलिए नहीं चाचा मुंशी नहीं मैं छुट्टी नहीं करांगा आज रात ते अंधेरिया ने ते मेरी बहन दी अखां दा जानन देने की मतबल मतलब ये चाचा मुंशी आज रात दी मजदूरी दे पैसे मिला के ना मेरी वो रकम पूरी हो जाएगी जिदे नाल मैं अपनी बहन दी अखां दा इलाज करवाना है सुन आमीन अल्लाह बरकत पाए भाई अल्लाह बरकत पाए अल्लाह तेरा लख लख शुक्र है
ਦਾ ਬਿਸਤਰਾ ਛੜਿਆ ਸੀ ਆਹੋ ਵੀਰਾ ਹਣੀ ਅੜੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਮਿੱਟੀ ਘੱਟਾ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਇੱਕ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਬਾਹਰੋਂ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਰੱਦੀ ਕਾਗਜ਼ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਲਨ ਗਰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਸਾਲਨ ਗਰਮ ਤੱਕ ਕਰ ਹੀ ਲਿਆ ਮੇਰੀ ਭੁੱਖ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਚੱਬੋ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੂੰ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਚੱਬੋ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਹਨੇਰਿਆਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੋਰ ਲੰਮਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ ਵੀਰਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਇਸ ਘਰ ਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਨੇਰ ਪਿਆ ਚੱਬੋ ਕੰਬਲੀ ਤੂੰ ਰੱਬੀ ਦੇ ਬਾਨੇ ਸਾਰੇ ਨੋਟ ਫਾਟ ਸੁੱਟੇ ਨੇ ਕੀ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਫੋਨ ਤਾਂ ਸੀਗੇ ਦੀ ਢਾਹੀ ਸਾਲ ਛੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਵੀਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਨਾ ਰੋ ਤੂੰ ਨਾ ਵੀਰਾ ਨੋਟਸ ਤੂੰ ਕਰ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਆਪਣੇ ਲਵ ਨਾਲ ਪਾਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਠ ਆਸ਼ੂ ਬਸਤੀ ਚ ਕਿਸੇ ਕੰਜਰੀ ਦਾ ਮੁਜਰਾ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸੁਣੇ ਅੱਜ ਬਸਤੀ ਦੇ ਚੌਕ ਚ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਜਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਪਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸੇਠ ਆਸ਼ੂ ਇਸ ਬਸਤੀ ਵਿੱਚ ਕੰਜਰੀ ਕਿਸ ਖੁਸ਼ੀ ਚ ਨਚਾ ਰਿਹਾ ਭਗਵਾਨ ਐ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਪੈਸੇ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਤੇ ਨਚਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੰਜਰੀ ਨਚਾਣਾ ਤੇ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੱਬੋ ਚੱਬੋ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਲੀ ਵੇਖ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਸੂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਆ ਸੂਟ ਲੈਣ ਲਈ ਗਿਆ ਤੇ ਪੈਰ ਨੂੰ ਮੋਟ ਵੀ ਆ ਗਈ ਮਨ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਅੰਦਰ ਸੁੱਟੀ ਪਈ ਚੱਬੋ ਘਰ ਖੁੱਲਣਾ ਛੱਡ ਕੇ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿੱਧਰ ਟੁੱਟ ਗਈ ਹੈ ਉੱਤਰ ਅੱਜੋ ਜੀ ਸ਼ੱਬੋ ਆਪਣੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨਾਲ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਗਈ ਸੀ ਮਾਸੀ ਘਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ ਉੱਪਰ ਮਾਸੀ ਉਹ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨਾਲ ਗਈ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਪਿਆ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਬਸਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੰਜਰੀ ਨੱਚਣ ਆਈ ਹੈ ਕੀ ਨੱਚਣ ਆਈ ਹੈ ਓਏ ਪਤਾ ਕਰਾ ਓਏ ਨੱਚਣ ਵਾਲੀ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਆਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਸ਼ੂ ਇੱਥੇ ਤੇਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੱਚਣ ਆਈਆਂ ਨੇ ਓਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਬੁਲਾਇਆ ਪਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰਦੀ ਹਿੰਮਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਈ ਓਏ ਹਿੰਮਤ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਇਸ ਪਸੀ ਚ ਸਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪੈਣਾ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਪਸੀ ਚ ਅਸੀਂ ਗੁਰਪਤ ਨਹੀਂ ਕੱਟ ਸਕੇ ਪਰ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਬੇਹਯਾਈ ਤਾਂ ਡੱਟ ਸਕਨੇ ਆ ਓਏ ਕਰਾ ਦੇ ਮਕਾਨ ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆ ਪਸੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖੈਰਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਨਾ ਬਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗਰੀਬ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਲਈ ਇੱਥੇ ਕੰਜਰੀ ਬੁਲਾਈਏ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਮੁਜਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਰੱਬ ਦੀ ਥਾਂ ਇੱਥੇ ਮੁਜਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਪਰ ਅੱਜ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਪਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਨੱਚੇਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਜਾਂਦੀ ਲੋੜੀ ਦੇ ਠਾਸ਼ੂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਬਣ ਕੇ ਨੱਚ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਦਿੱਤੇਗੀ ਓਏ ਉਸਤਾਦ ਦਾ ਘੁੰਗਰੂ ਲਿਆ ਹੋਏ ਇਹਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਬੰਨ੍ਹਦਿਓ ਜਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਵਜਾਓ ਵਾਜੇ
अरे हाशू जब तेरे खून च जरा जी भी खारिश हुई ना ते आज तो बाद तू कभी इस बस्ती च कंजरी चाल दी सोचेगा भी नहीं तुसी भी जाओ तुसी भी जाओ नहीं कोनी कोनी सर सब उठ पाओ खैर खैर कोनी कोनी उठ पाओ तिल ते ना लाना कदी कदी जान बचाने ले अपनी आन नु कुर्बान करना पैंदा है हाँ मैं अच्छू को अपनी बेसी दा एह जिया बदला लागा यो कबर दिया कदर तक याद रखेगा ए ठाशो तैनू मेरी तोहीन करन दी जरूरत किस तरह हुई है की कह रही है बादशाह तू ते मेरा वो हथियार है जिदी वजह ना मैं दुश्मन दे सीने च फट लाना मैं तेरी तोहीन किस तरह कर सकदा ओए कैसा आप चल के खूह खोलांदा तू अपना काम कराने लई मेरे डेरे ते आन दे बजाय ओए मेरे कोल बंदा पेश के मैनू इत्थे क्यों बुलाई मैं इस गुस्ताखी दी माफी चाहना बादशाह दरअसल गल एवे एक अच्छू बदमाश ने बंदूक के जोर से मेरे पैरों की घुंघरू पवा के बस्ती के चौके में नचाया ओए तू झूठ तो नहीं बोल रहा जे झूठ बोला तो मेरा मुंह काला हो जाए फिर सब ठीक कहते ने बादशाह अल्लाह ले तो डूब मरण का मकाम है अच्छू ने इन्हों की बड़ी बेइज्जती की थी अच्छू बदमाश आहो बादशाह मेरे सीने च उदो ठंड पवेगी जो तू अच्छू बदमाश उसे जगह देने चाहेगा जिथे उन्हें मैंने चाया सी खून च थोड़ी कहीं भी शराफत हुई ना तो फिर आज तो बाद मजदूरों के खून पसीने की कमाई खोल ली अपने ना चमचा नु कभी नहीं करेगा घर छड़ा मुंह तेरी बड़ी बदमाशी से सोचन की लग पिया बादशाह ऐला फट बयाने की रकम अच्छू नु सजा देने तो बाद अपने मुंह जिनी भी रकम मंगेगा मैं तन दियागा मैं तेरे को बयाना फड़ के तेरे नाल वादा करना वा सेठ कि जे अच्छू अपने पैरों कुंगरू बन के ना नचिया तो जिथे तू नचिया से उथे ओदी लाश नचेगी आगे देख तेरे दरवाजे से कौन आया है? वे तू इत्थे की लैन आया है मैं तेनू ये दसना आया कि गरीबा नू तंग ते बदमाशा नाल जंग करन दा नतीजा की हुंदा है वड्डे कन टुटे मेरे दर ते आवाज देने वाले तुम्हें बदमाश नहीं फकीर समझना दस तेरी चोली की खैरात पावा ओए गड्डी च बैठो बढ़िया तुम काया मैं तेरे 14 तबक रोशन करने ने मालूम होंदा तैनू पिछली मार भुल गई है चलो किथे चलना ही कटो इस जगह नू पछाणना चंगी तरह एक कुंगरू भी पछाणदा होवेगा औदा चलाक बन की कोशिश ना कर और तू चाहना की है मैं चाहना के तू उसे तरह एक कुंगरू अपने पैरों बन के नचे जिस तरह तू आशु सेठ नू नचाया सी करतूत भाशू दे भी चंगे नहीं सन ते नसीब तेरे भी भैड़े ने बदमाश बन के आए
ते लाश बन के जाएगा। जिस दिन भी मेरी जमानत हो जाएगी उसे दिन वापस आके मिट्टी तेरा लहू पियावांगा। मैं इंतजार करांगा उस दिन का जिस दिन बस्ती तारी तेरी मौत का खड़ाक वेखेगी। बादशाह तेरी मुलाकात आई है। गल करके तू मेरा दिल खुश कर देता है। ला भी दारिये हूं ऐसे खुशी च मन हाँ की मंगने मेरे बादशाह मैं सत्य खैरिये तू अपनी गल कर तो फिर सुन मेरे काम करे थे जरूर करांगा। तू पैसे गिनते लोगों के काम करे मैं भी तेको ब्याह देते पक्का सौदा करेगा। लिया ब्याह दिखा पहले अखा बंद कर। अपने कमले खून का जाना देखो इसलिए दिता तू यह जाना मोड़ना भी चाहे तो नहीं मोड़ सकता। सच आखिए दारिये तू मैनू अपने खून का बयाना दे के मैनू खरीद लिता हूं अपना काम दस। कम है मेरे बादशाह अज तो बाद तू कोई बयाना ना फट सा सारे बैड़े कतूत छड़ के कोई बहरे सा। मैं तेरे मासूम लोगों गुआ बना के तेरे नाल वादा कर लवा दारिये कि अज तो बाद मैं किसी को बयाना नहीं फड़ांगा। बयाना मेरा संभाल के रखी मेरे बादशाह चांद बने तरह को उदो देखा तो तू मेरा कम खिले सब रखा। मुंशी जी भाग जाता नहीं है। ओ किस तरह मुंशी जी ओ तेरा पंजा दादा इनामी पौन निकला है। पंजा हजार सच मुंशी जी हाँ ओ तेरी चाची दी कसम है। ए वेख ओ नंबर जरा तू मैं लिखाया सी ए वेख ओ मेलो है मेलो है। अपनी भैन भी जाके सुना सुना दे मुंशी जी।
मैं कब तो छुट्टी है। ओए, एक दिन दो दिन की छुट्टी थोड़ी आर्डर ना मेरे आर्डर ना चा चलो चलो आज मैं तेरे लिए थोड़ी बड़ी खुशी की खबर लेके आया। अच्छा हाँ छेती छेती दस दी ना और रब ने साम कर दिता है मुश्किल आसान हो जाए इलाज भी हो जाएगा जीवन राज भी आ जाएगा तेन सोने की घर का राज भी मिल जाएगा। जा छेती ना कर फटाफट आ फटाफट आ फटाफट इनामी सीधी बात कमली जीवन जोगी ब्याह का नाम सुन के शर्मा गई है। की गल है शर्मा लिया दिया ही कर्मा वाली होंदिया ने ऐसे तो रखिया जी और मेरी तो किस्मत ही पड़ी कितने चला काम भी बाबा बुढ़िया का ये सन दिया पढ़ भी मजदूरी कर लो छपो वो की गल है तेन बोल नहीं लिया खैर मैं नहीं आ रहा तेरे को छपो लगा कि नहीं है चली गई तेरे च रोने वाली कड़ी गल बड़ा सौंप के रखे कितने चला गया। कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं पुत्र तू थोड़ी देर बाद ठंडे दिमाग ने सोचेगी ना आपे पता लग जाएगा कितने रखे गए थी नौ मेरा रुपये नौ फोन नौ मेरा रुपये रोई दल हाँ आ गया यार कितने भला आ जा फिर आ जा फिर देख लेंगे आ जा आ जा आ जा आराम आराम ऐ नहीं ऐ देख ऐ करिए लगा पता आराम मैं खड़ा मैं खड़ा देगा ओ तेरा भला तेन किया ठंडे दिमाग ने सोचेगी चलना थोड़ा कम कर देगा सको हूं मैं कल शहर जाके ना वे बैंक चो 50,000 रुपया कढ़वा के लियागा समझाया बच्चे मेरे सामने रोया ना कर कमड़िया तू रोनी है ना तो मेरा कलीजा ही बढ़ जाता है तू काम कर ट्रक कटगी उत्थे ना घबरा मां जी की होया मैं बर्बाद हो गई बच्चा वे कुछ गुंडे मेरे घर जाके जबरदस्ती मेरी धी की इज्जत लुटना चाहते ने ते मल्ले आला कोई मेरी मदद नहीं करदा। ये तो बड़े हनेर वाली गल है मां जी पर तुसी फिक्र ना करो मैं तुम्हारे नाल चलना उन्ना बदमाशा दी ऐसी दी तैसी बदमाशो जे तानू अपनी जान प्यारी है ना
तेन भैन क्या के पैरी पै जा अपने तू वा गुंडा किसी नहीं मानते सिर्फ गुंडा वे तेरी भैन भी सामने आई असि चुक लैनी सी मिठी बाई हाँ मेरा मैंने बचपन च खरीदा तो हूं जवानी मेरी इज्जत बेच के दौलत कमाना चाहती है रब का वास्ते मेरा मैंने सजा चुका के अपने घर ले जा मैं तेन अपने घर से नहीं ले जा सकता अलबत् तेन दारा रमान पहुंचा देना उत्थे तेरी इज्जत के घर की हिफाजत ही होगी तू मेरी मर्जी के बगैर इतों नहीं जा सकती क्यों नहीं जा सकती चला गल थानेदार जी रक्षा क्यों रोके है तेनू हवालात इस चकन लई थानेदार जी मेरा जुर्म की है एक कजरे का हुआ ते डकैती दे जुर्म च तू जेल दी हवा खाएगा की कह रहे हो थानेदार जी मैं तेनू जालमा दे जुल्म तो बचा के तारो रमान छड़न ली जा रहे हैं ए झूठ बोल रहा थानेदार जी ए मन पिस्तौल दे जोर ते अगवा करके ले आया है नाले मेरी मां कोलो 50000 रुपया खो ले आया है तौबा तौबा एड्डा वड्डा झूठ ओ तेरे ते खुदा दी लानत अल्लाह पाक की कसम थानेदार जी ये रकम मेरी अपनी है मेरा इनामी बॉन्ड निकले है बेशक बैंक चू जाके पता कर लो ये कानून नु धोखा दे रहा है सच ओए जो मैं क्या है एदी पिस्तौल भी रिक्शे च पई हवालदार है सर रिक्शे की तलाशी लै कुड़ी सच्ची है ते ए झूठा है जनाब हथकड़ी ला लो मेरे पे रहम करो थानेदार जी जिस भरा की इन्नी भैन हो तुसी आप इंसाफ करो यह हरकत कर सकता जनाब अच्छू ठीक कह रहे जनाब मैं एदा मालेदार मैं बड़ी अच्छी तरह जानना यह बेचारा तो एक मजदूर ते शरीफ शहरी है इन्हों पूछ लो जनाब ऐसी शराफत का फैसला हूं अदालत होगा मिस्टर ले चलो इन कह दो जो भी तू वेखिए रब का वास्ते मेरी भैन ने दसी उन्होंने कही अच्छू नू अचानक ट्रक के नाल पेशावर जाना पै गया तो चार पांच दिन तक आ जाएगा तेरी बड़ी मेहरबानी ठीक है ठीक है बाहर आने की हसरत तो हम तेरे दिल च रच गई अच्छू वाह मिर्गी भाई मन गया था मेरे दुश्मन अच्छू ले बड़ा खौफनाक चाल बनी
ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਮਿੱਠੀ ਬਾਈ ਆਪਣੀ ਆਈ ਤੇ ਆਵੇ ਤੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਟਾਕੀ ਲਾ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਲਾ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਆ ਜਿਹਦਾ ਡੰਗਿਆ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆਖੀ ਮਾਸ ਮਿੱਠੀ, ਮੈਂ ਅੱਠ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਵਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਵਾਰ 50,000 ਦੀ ਡਕੈਤੀ ਤੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਪਿਸਤੌਲ ਦਾ ਮਲਬਾ ਪਾ ਕੇ ਹਾਲਾਤ ਚ ਬੰਦ ਕਰਵਾ ਰਹੀ। ਵਾਹ ਜੱਜ ਵਾਹ। ਗੁੱਡੋ ਤੂੰ ਇਸ ਗਾਣੇ ਚ ਖੂਬ ਪਾਟ ਰਾਖੀ। ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪਈ ਹੈ ਪਰ ਖੁਸ਼ੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਪਾਏ ਸਨ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਚ ਹੱਥਕੜੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਚੂ ਸਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਰੁਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਤੇ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਫਰਾਰ ਹੋਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਪਰ ਹਾਲੇ ਮੇਰਾ ਇੰਤਕਾਮ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅੱਛੂ ਨੇ ਮੈਂ ਨਚਾਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮੇ। ਧੀਏ ਸ਼ੁਭੋ ਕੱਲੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਅੱਛੂ ਅਜੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਖਾਲਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲਾਲਾ ਵੱਡੇ ਬੈਂਕ ਕੋਲ ਇਨਾਮੀ ਬਾਂਡ ਦੀ 50,000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਰਕਮ ਲੈਣ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਘਰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਰੱਬ ਖੈਰ ਕਰੇ। ਤੂੰ ਠੀਕ ਕਹਿ ਦੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬੜਾ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਥੋੜੇ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਬੰਦਾ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। 50,000 ਦੀ ਰਕਮ ਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਖੈਰ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਘਰ ਆ ਜਾਏ। ਆਮੀਨ। ਰੱਬ ਕਰੇ ਲਾਲਾ ਛੇਤੀ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਲਾਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇਗਾ, ਮੇਰਾ ਲਾਲਾ ਘਰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇਗਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਘਰ ਚ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਦੂ? ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਇੱਕ ਤਵਾਇਫ ਨੂੰ ਅਗਵਾ ਕਰਕੇ ਲਿਆ। ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਗੈਰਤਾਂ ਵਾਲਾ ਭਰਾ ਬੇਗੈਰਤਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਯਕੀਨ ਕਰ ਭੈਣ ਸ਼ਬੋ, ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਇਲਾਜ ਦਾ ਤੇ ਐਵੇਂ ਬਹਾਨਾ ਸੀ। 50,000 ਵਾਲੀ ਇਨਾਮ ਦੀ ਰਕਮ ਲੈ ਕੇ ਅੱਛੂ ਸਿੱਧਾ ਕੰਜਰਾਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਤਲਕ ਵਾਲੀ ਪੁਰਾਣੀ ਤਵਾਇਫ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਭੈਣ ਸ਼ਬੋ, ਮੈਂ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਸੱਚ ਉਹ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ।
तारे गिन गिन सौंदे मतलब के शेर लोहे दे पिंजरे चो निकल के जुल्फा दे जालिस कैद हो गया। बर्बाद हो गई, वे मेरा कोठा बर्बाद हो गया, वे टूट पैना, अच्छू मेरी
तीन उन आगे ले गया है, मैं मेरा कारा बाहर दबा हो गया है। रब देखे तो डरनी, अच्छू बड़ा शरीर ते गैरतमंद आदमी है, असी यह नहीं मन सकते कि वो एहो जी जलील हरकत करे। यकीन करो बुजुर्गो, मैं झूठ नहीं बोलती, मैनू अपनी धी की जवानी की कसम है, अल्लाह की कसम है, अच्छू मेरी धी नू निसा आगे ले गया जी। तेनू साडे सामने फरियाद करन दी की लोड़ है माई, जा जाके थाने रबड़ लगा, पुलिस आप पे अच्छू नू गिरफ्तार करके लाए। मैं रबड़ लगाई है पाजी, पर टूट पैना अच्छू अजे तक पुलिस दे काबू नहीं आया, पता नहीं मेरी धी नू ले गई किते नस गया। तब तक नसेगा, आखिर एक दिन फड़िया ही जाएगा। देखो ठीक है चाचा मीरा बख्शा, जैसे करनी वैसे भरनी, एहो ही कुदरत दा फैसला। फिर मेरा फैसला भी सुन लो पिंड वाले, हो जे अच्छू ने अठा दिन के अंदर अंदर मेरी धी वापस ना कीती, ते फिर मैं अपना कोठा आबाद करन लई अच्छू दी पहन दे पैरां च घुंगरू पुरवा देंगी। जिस दुनिया च अच्छू वर्गा बेगैरत भरा होवे, मैं उस दुनिया नू वेखना बुरा समझनी आ। ठीक है ठीक है, दुनिया में शक ना वेखी, पर उस भरा नू जरूर वेखी जिन्हें अपनी जवान भैन दी अखां दा नूर वेच के अपने लिए प्यार दा सरूर खरीद लिया। आ मेरे नाल शाबाश। बेगम साहबा, लड़की मजलूमी है, लावारस ते अखां तो मोहताज भी है, तुसी इहनू अपने दारुल उमान च दाखिल कर लो, तुहाडियां नेकियां च एक होर नेकी का इजाफा हो जाएगा। ठीक, इहनू इत्थे पनाह मिल जाए, पर ए दस कि इहदा कोई वाली वारस नहीं हैगा। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੰਜਰੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨੱਸ ਗਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਵਿਚਾਰੀ ਬੇਸਹਾਰਾ ਹੋ ਗਈ। ਬੜੇ ਹੀ ਬੇਗੈਰਤ ਭਰਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕੱਲਿਆ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਕੰਜਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨੱਸ ਗਿਆ। ਓ ਬਸ ਜੀ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ, ਕੀ ਦੱਸੀਏ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਆਮਤ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਿਚਾਰੀ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੇ ਦਿਓ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਛੱਡ ਜਾ, ਕੁੜੀਆਂ ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਗਮ ਭੁੱਲ ਜਾਏ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਭੈਣ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਚੱਲਦਾ ਵਾਂ, ਮੇਰੀ ਖਬਰ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਛਾਂ ਹੇਠਾਂ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਮਝੇ। ਅੱਛਾ ਰੱਬ ਰਾਖਾ, ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਤੁਹਾਡਾ ਪੁਲਾਜ਼ੀ ਕਹਿ ਦੋ ਦੂਸਰਾ ਕੰਮ ਉਹਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਗੱਡਿਆ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਚਲਾ। ਤੀਸਰਾ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੰਮ ਇਹ ਵੀ, ਮੈਂ ਸ਼ੱਬੂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਵੇਖਣ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਈ ਔਖਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੇਠਾ, ਮਿੱਠੀ ਬਾਈ ਤੇ ਉੱਡਦੀ ਚਿੜੀ ਤੇ ਪਰ ਗਿਣ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਸ਼ੱਬੋ ਦੇ ਪਰ ਕੱਟਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨੀ। ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਰਕਮ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਭੇਜ ਦੇਣਾ, ਬਾਕੀ ਸ਼ੱਬੋ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸਿਆਣੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੋਂ ਆਪ ਕਰਾ ਲਾਂ ਜੀ। ਫਰਮਾਈਏ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਭਾਜੀ, ਇਹਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਮੁਆਇਨੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਟਾਈਮ ਲਿਆ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ? ਜੀ ਨਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਸ਼ਬਾਨਾ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੱਬੂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸ਼ੱਬੂ
ਹੈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਜੀ ਜੀ ਹਾਂ, ਸ਼ੱਪੂ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਕੀ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਏ ਹੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ? ਜੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਹਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਰੋਗ ਪੈਦਾਇਸ਼ੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹਾਦਸੇ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ? ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਰੋਗ ਪੈਦਾਇਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਤਕਦੀਰ ਨੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਚ ਹੀ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਪਰ ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ? ਅੱਜ ਤੋਂ 12-13 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਜੀ ਦੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਅੱਛੂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਖਰਚਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਕ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਆਪ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਾਮਰਾਨ ਬੜਾ ਹੀ ਚੰਗਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਾਮਰਾਨ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਕੀਮਤੀ ਗੁੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਗਾਣੇ ਵੀ ਗਾਉਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਕਲਾ ਵੀ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਾਮਰਾ ਨੇ ਉਹ ਗੁੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗੁੱਡੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਖੋ ਲਈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ ਦਾ ਇੱਕ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ। ਉਹ ਥੱਪੜ ਖਾ ਕੇ ਮੈਂ ਜੰਗਲ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਜੀ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਲਹੂਲੁਹਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਨੇਰਾ ਛਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਹਨੇਰਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੁਣ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਆ ਮੇਰੇ ਘਰ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਇਲਾਜ ਅੱਜ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗਾ। ਲੋ ਜੀ, ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਨਾ, ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਲਗਾ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੁਣ ਇਹਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫੀਸਾਂ। ਪੱਟੀ ਖੁੱਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਹਿਸ਼ ਤੇ ਮੇਰੀ ਐਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਉਸ ਸਾਥੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਾਂ ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਅੰਨੀ ਹੋਈ ਸਾਂ, ਪਰ ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ। ਨਸੀਬ ਚੰਗੇ ਹੋਣ ਤੇ ਵਿਛੜੇ ਹੋਏ ਸਾਥੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੋੜ ਤੇ ਹਿੱਲੀ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ? ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ, ਪਰ ਠੀਕ 8 ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ
तनु अखां दे चेकअप ले मेरे को लाना पड़ेगा। चल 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 चल। किनारा वे लेरा लबन किनारा वे।
चेक कर ला।
ਜੀ ਆਣ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਡਾਕਟਰ। ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਵਾਪਸ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਬੋਝ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ? ਅੱਛਾ ਤੇਜ਼ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਡਾਕਟਰ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਕਿਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਤੇਰੇ ਬਚਪਨ ਦਾ ਵਿਛੜਿਆ ਸਾਥੀ ਕਾਮਰਾਨ ਅਚਾਨਕ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਲਏਂਗੀ? ਚਿਹਰਾ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣ ਸਕਾਂ ਪਰ ਉਸ ਗੁੱਡੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹਿਚਾਣ ਲਾਂਗੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਖਰੀਦੀ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਹਿੰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਾਮਰਾਨ ਨੇ ਉਹ ਗੁੱਡੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਏਗੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਬੋ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਮੁਆਇਨਾ ਹੋ ਗਿਆ? ਜੀ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਮੈਡਮ ਇਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਮੈਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਵਾਂਗਾ ਜਿਹਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਖਸੂਸੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋਵੋਗੇ। ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓਗੇ ਨਾ? ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਬੋ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਣ ਲਈ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਂਗਾ। Thank you.
चीज बखावांगा जेड़ी मैं तेरे लिए लेके आया। केड़ी चीज? ओ तू अखा ते बंद कर। आए ए केड़ी सोनी गुटी है, मेरे लिए लेके आया। हां शबो ए गुटी गाना भी गांदी है। फिर एनु को गाना गा के सुनाए। दी शबो बड़ी चंगी कुड़ी है, ए मेरे ना खेड़ती है। नहीं नहीं आए तो कामरान ने मनु पक्की गुटी दे देती है। शबो तेरे पैर च कुंगरू वेख के मेरे पैर तो सभी निकल गई। मैंने दस तो सही वो केड़ी मजबूरी सी जिन्हें तेन रूप तारण से मजबूर किया। उस मजबूरी का नाम बदनसीबी है डॉक्टर साहब। जब नसीब समझ आ उदो वक्त इतनी विपरीत हंसते वसते घर सड़ जाते। मेरी तकदीर के जुल्म का शिकार हो गया। तकदीर ने जुल्म तो मेरे नाल किया शबो, शायद तू भूल गई है कि बचपन में एक वादा मैं तेरे नाल किया सी कि डॉक्टर बन के मैं तेरी अखां का इलाज करांगा। ऐसे अपना वादा पूरा कर देता है पर तू मेरा इंतजार नहीं किया। इंतजार, वादा, बचपन तारी गलत फहमी है डॉक्टर साहब। मेरा नाम ही शब्बो है पर मैं वो शब्बो नहीं जी तुम समझ रहे हो। झूठ छोड़ के सच्चे प्यार की तोहनी ना कर सको। अल्लाह दिखाओ मेरी अखों तो दूर रह के भी तू मेरे दिल तो दूर नहीं जा सकती। मेरा यकीन करो डॉक्टर साहब, मैं छपा नहीं। मैं ते, मेरा मतलब है मैं तेरी झूठ बोलने से तेरी अपनी जुबान तेरा साथ नहीं दे रही। सबो तेरे अथरू कह रहे हैं कि पैरा एक कुंगरू बन के तूने तेरी मजबूरी नची। मेरी मजबूरी समझ गए हो इससे तुम मैंने मेरे हाथ से छाड़ दे। बाजार जाना हर औरत नहीं जहां आने सारे रस्ते बंद हो जाते हैं। मेरे प्यारे पासे बढ़िया उच्चिया कंधा ने इस बाजार दौलत की पौड़ी तक पैर करके हर उच्ची कल टपी जा सकती है। शबो मैं प्यार बन के तेरे को बिछड़िया था तो इंतजार बन के वक्त गुजारिया है तो हूं खरीदार बन के आवांगा तो तेरे असरों का मुल देके तेनू ले जाऊंगा ले जाऊंगा। दुश्मन वीर भी किसी दिन कोठे से आके बहन के पैरों में कुंगरू वेखे। सलाम अलैकुम। सलाम अलैकुम पापा जी। सलाम अलैकुम। की गल है चाचा? ताडे चो किसी ने मेरे सलाम का जवाब ही नहीं दिता। ओए सलाम का जवाब देना ते बाद दी गल है, असी ते तेरी शक्ल भी नहीं वेखना चाहते। की कह रहे हैं चाचा? मैं एडा केड़ा जुर्म कर दिता चाचा कि तानू मेरी शक्ल तो एडी नफरत हो गई? अपने गिरेबान चाटे मार के वेख अच्छू तेनू तेरा जुर्म आपे नजर आ जाएगा। खुल के गल करो चाचा मीरा, तुसी कहना की चाहते हो? तू अपनी जवान भैन नू लवार छड़ के एक कंजरे लेके नस गया था ते साडे कोल पुछना मैं जुर्म की कीता? नहीं चाचा नहीं, मैनू रब दी सौ मैं किसी कंजरे नू लैके नहीं सा नसिया। ओए जान बुझ के अनजान दा बाणा अच्छू तेन तेरे जुर्म की एक भी सजा मिली है कि तेरी पैर किसी ना नस गई है। बकवास बंद कर चाचा। उच्ची ना बोल अच्छू, जे मेरी गल से यकीन नहीं आता कि जा अपने घर दिया उजड़िया कंधा को पुछ कि तेरी पैर किसे नस गई है। नाले चोर ते नाले चतर।
अपने पुत्र के सीने के फट वेखवा जिदान अत्रू बन के दुनिया खा जा गया जे सुन सकनी है तो लोगों की आवाज सुनवा जिड़ी मेरी बदनामी की धूड़ बन के कार कार से गली गली उड़ रही है बोल सकनी है अपने रब नियां रहमत कहन वाले अच तेरी इस रहमत ने अपने प्राण घर तू मिट्टी से क्यों रोल दिता है क्यों रोल दिता है ¡Gracias!
ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਧਮਕ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਪਛਾਣ ਲੈਂਦੀ ਸੈ। ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਪਛਾਣ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ। ਤੇ ਪੁਛਾਦਾ ਨਾ ਆਪਾਂ, ਸਿੱਧੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਉਸ ਭੈਣ ਦੇ ਲਹੂ ਚ ਹੱਥ ਰੰਗਣੇ ਜਾਣਾ ਵਾ ਜਿਹਨੇ ਭਰਾ ਦੀ ਗਲਤ ਵੇਚ ਕੇ ਕੰਗਲੂ ਖਰੀਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਅੱਛੂ ਹੈ? ਉਹ ਅੱਛੂ ਰਾਨੀ ਭੈਣ ਦੀ ਚਾਨਣ ਖਰੀਦਣ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਆਪ ਤੇ ਹਰਾਏ ਦੇ ਹਨੇਰਿਆਂ ਚ ਗੁੰਮ ਗਿਆ ਸੀ। ਕੋਠੇ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਖਾਲੀ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਸ ਕੰਜਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨੱਸ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਵੀ ਹੁਣ ਕਮਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੰਮ ਆਪ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤੇ ਸਭ ਮੇਰੇ ਤੇ ਵੀ ਲਾਣੀ ਹੈ। ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੰਜਰੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖਣਾ ਕੈਦ ਕੱਢੀਏ ਪਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੇਰੀਆਂ ਨੀ ਅੱਖਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਕੋਠੇ ਦਾ ਰਾਹ ਕਿੰਨੇ ਵਿਖਾਇਆ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਹਰ ਕਾਨੂੰਨ ਚ ਜੁਰਮ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅੱਛੂ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜੁਰਮਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਲਈ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀ ਪਰ ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਉਸ ਆਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਚਾ ਲਈ ਜਿਹਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਸੇਠ ਆਸ਼ੂ ਆਹ
ਨਹੀਂ ਦੋਸ਼ ਕੋਠਾ ਇੱਥੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਆਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਤਮਾਸ਼ਬੀਨ ਦੇ ਗਲ ਚ ਹਾਰ ਪੈਣੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਵੱਡਿਆ ਤਮਾਸ਼ਬੀਨਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਹੂੰ ਮੰਗੀ ਕੀਮਤ ਦੇ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਲੈ ਆਇਆ ਜੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਆ ਮਰੀਜ਼ਾ ਇਹ ਕੋਠਾ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੱਬੂ ਇੱਥੇ ਦਿਖਣ ਆਉਂਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਖਿਡੌਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਖਿਡੌਣੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਮੈਂ ਫੇਰ ਸਾਲ ਕੋਲੋਂ ਚਰੋਕਣੀ ਵਸੂਲ ਕਰ ਲਈ ਮਿੱਠੀ ਬਾਈ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਬੜਾ ਮਹਿੰਗਾ ਪਏਗਾ ਮਿੱਠੀ ਬਾਈ ਉਹ ਮੁੰਡਿਓ ਇਸ ਪਾਉ ਦੇ ਜੋਰ ਢਿੱਲੇ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਮੁਸਕਾ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਜ ਸ਼ੱਬੂ ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਅਸਰ ਹੋਵੇਗਾ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਕੋਲੋਂ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਕੰਜਰੀ ਬਣਾਇਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਇੰਤਕਾਮ ਦੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਲਾਉਣ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਇੰਤਕਾਮ ਦੀ ਸਭ ਨੂੰ ਬੁਝਾਵਾਂਗਾ ਤੇਰੀ ਬੋਲੇ ਆਸ਼ੂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਗੈਰ ਦਾਨਾਂ ਨੇ ਭਰਾ ਤੇ ਕਬਰ ਚੋਸ ਕੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਤੇ ਹਾਲੀ ਚੁੰਮ ਹੈ ਜੇ ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਭੈਣ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸੁਣ ਕੇ ਗੈਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਮਰੇਗਾ ਮੇਰਾ ਇੰਤਕਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇਰਾ ਸੀਨਾ ਛਾਲ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਦਿਲ ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਐਡੀ ਆਸਾਨੀ ਦੀ ਮੌਤ ਨਾ ਮਾਰਾ ਗੈਰਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਇਹੋ ਚਾਹੀ ਇਬਰਤਨਾਕ ਮੌਤ ਮਾਰਾ ਤੈਨੂੰ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਫਲ ਲਈ ਕੱਪੜਾ ਤੇ ਦਫ਼ਨ ਹੋਣ ਲਈ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਟੱਟਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਲੜਾਈ ਦੇ ਸੱਪ ਨੂੰ ਬੇਹਯਾਈ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪਿਆ ਕੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਏ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਮੌਤ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਨੱਸ ਸਕਦੇ Thank you.
इस बाजार औरत मुल विकती है, तू इस कुड़ी नु चुक के ले आया है। ओए बादशाह, ये अच्छू दी भैन है। अच्छू दी भैन? हां बादशाह, तेरे दुश्मन अच्छू दी भैन छप्पो है, छप्पो। ओए भैन बने दुश्मन दी भी ओवे बेगैर तो भैनी। बेटा पाशा दुश्मन के घेरे च पुछाया सी ना माता नू अगले जहान पुछा अरे बेखैर था तू मेरी बहन दे पैर चकंकरू पाए सन हूं इस बाजार दे कुत्ते तेरी लाश नू घसीटन गए तेरी मेरी तो जंग नहीं मुकी तू मेरी भैन की इज्जत बचा के मेरे ते आसान किया है हले पर बंदूक हूं मेरे सीने च गोलियां मार के अपने इंतकाम की अख नू ठंडिया कर ले फड़ अज बेगैरत दुश्मन ही नहीं मुके तेरी ते मेरी जंग भी मुक गई है अपने साथ तक नहीं यार इसलिए कि भैन की जोली के दो कहार होते हैं जे तू अखा बंद कर लिया तो भैन की जोली का दूसरा कहार कौन होगा तेरा पैसा वाला वीर नहीं होया किराए का बदमाश बादशाह मर गया तेरा अखियां ने पाया वे तेरा अखियां ने पाया वे करदे हवाने पल नहीं जुदा होना पाँव सारा जग रोके पाँव सारा जग रोके ऐसा तेरे तो जुदा